नमस्कार दोस्तों, नैन कृषि फार्म यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भाइयों, जो आज की वीडियो है फार्म ट्रैक 60 पावर मैक्स T20 55 HP कैटेगरी का ये ट्रैक्टर है। आज इसकी पूरी रोटावेटर जो ये भाइयों रोटावेटर है ना, वो फार्म ट्रैक कंपनी का है। जिस खेत में भाइयों रोटावेटर चला रहे हैं वो ज़मीन एक बार तोता हल के साथ जोत रखी है। आज इसको दोनों लीवर डाउन करके फुल फिर चला के देखेंगे और भाइयों आरपीएम भी चेक करेंगे कितने आरपीएम ड्रॉप करता है दोनों लीवर डाउन करने के बाद। भाइयों आपको एक बार लीवर दिखा देता हूँ। ये जो रोटावेटर है ना भाइयों 8 फीट का रोटावेटर है फार्म ट्रैक कंपनी का। अभी भाइयों दूसरे लो गियर के अंदर चल रहा है मात्र 100 आरपीएम ड्रॉप करके। भैया ये जो मॉडल है ना 14/9/28 टायर के साथ है। भैया वीडियो के अंदर कोई कमी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना और ये भी बताना भैया आपको फार्म ट्रैक 60 पावर मैक्स की परफॉर्मेंस कैसी लगी।